बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खांसी के बारे में सवाल किया गया। खांसी किसी दवाई से कंट्रोल नहीं हो रही। गले में खराश होती है, हलक में खराश होती है, नाक में खराश होती है, बलगम निकलता नहीं, खांस खांस के बुरा हाल हो गया। सारे सिरप भी आजमा डाले हमने और फलां फलां एंटीबायोटिक्स भी खा ली, फलां फलां माजून खमीरे भी खा ली, खांसी ठीक नहीं हो रही। चले आज खांसी के टॉपिक पे आपको एक बड़ा ही टॉप का आला तरीन नुस्खा, जिस तरह पहले हम बताते हैं, आज भी इंशाल्लाह आपकी खिदमत में पेश करेंगे। 4 अज्जा पर मुश्तमिल ये नुस्खा अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के फजल से आपकी खांसी को कंट्रोल करेगा। खांसी की डेफिनेशन में चले जाएं कि सांस की नाली के अंदर, फेफड़ों के अंदर कहीं भी सोजिश हो जाए, चाहे वो सर्दी से हो, चाहे वो खुश्की से हो, चाहे वो गर्मी की वजह से हो, या वहां पर बलगम पैदा हो जाए, तो उसको खारिज करने के लिए फेफड़े यकमुश्त सुकड़ते हैं, उसका नाम खांसी है। ठीक है जी। और इसकी अकसाम भी काफी ज्यादा है, लेकिन हम खुश्क खांसी पर बात करेंगे जिसमें बलगम नहीं निकलता और बंदा परेशान होता है बहुत ज्यादा। ये मेरे हाथ में एक काले रंग की दवाई, इसको कहते हैं 7 मुलट्ठी। मुलट्ठी का जोहर एक्सट्रैक्ट ग्लिसराइजा ग्लैब्रा, ये चाइना से इंपोर्ट शुदा है। मार्केट में जो हमें मिल रहा है ना, वो एक दानेदार मिल रहा है, जिस तरह चीनी के क्रिस्टल्स के ऊपर उन्होंने शीरा चढ़ाया हुआ है इसका मुलट्ठी का, और 7 मुलट्ठी के नाम से मार्केट में है, वो भी 2 नंबर है। फिर एक और चीज आ रही है, वो हल्की सी लेसदार सी होती है, मेल्ट सी, वो भी 7 मुलट्ठी नहीं है। मैंने पूरी मार्केट, लाहौर की मार्केट में विजिट किया मैंने, पापड़ मंडी का, तो अक्सर वो 2 नंबर लेके बैठे हुए हैं। बड़ा मुश्किल मामला है इसको तलाश करना। जो तलाश कर ले वो बनाए और हमें अपनी दुआ में याद रखे। एक्सट्रैक्ट ग्लिसराइजा ग्लैब्रा 7 मुलट्ठी, चाइना का है। एक यूके से भी आता है, वो पाउडर फॉर्म में होता है, वो भी किसी अच्छे फार्मेसी से आपको मिल जाएगा इंशाल्लाह। 7 मुलट्ठी 50 ग्राम, गूंद कीकर 50 ग्राम, गूंद कतीरा 50 ग्राम, और सब के बराबर वजन कालपी मिश्री, ये लेके इन चारों चीजों लेके आप बारीक कर लें। बारीक करके किसी 8 डब्बे में आप इसको महफूज कर लें। ये आपकी दवाई तैयार है। खुश्क खांसी जो ठसकेदार हो, बलगम ना निकल रहा हो, खांस खांस के बुरा हाल होता हो, तो इसकी मिकदार खुराक है आधा ग्राम। आधा ग्राम आप दिन में 4-5 बार चूस के इस्तेमाल करें। चूस के खाना है इसे। अगर चूस के ना खा सकें तो फिर इसको गर्म पानी आधा कप उसमें इसको डालें, हल करें और थोड़ा थोड़ा करके पी लें। अल्लाह की रहमत से दूसरे दिन ही खांसी रुक जाती है। इसको मुसलसल आप 8-10 दिन इस्तेमाल करें, ताकि जो गले के अंदर सोजिश हो चुकी है, हलक के अंदर सोजिश हो चुकी है, फेफड़ों की सोजिश है, वो अल्लाह के फजलो करम से इससे ठीक होगी और आपकी खांसी मुस्तकिल ठीक होगी। अगर आपको ये एक्सट्रैक्ट ग्लिसराइजा ग्लैब्रा यानी 7 मुलट्ठी खालिस नहीं मिल रहा मार्केट से, इसका दूसरा हल ये है कि आप मुलट्ठी ले लें, मोटी मोटी, इसकी जड़ें मिलती है पंसार स्टोर से, उसको आप कूटें दौरी डंडे में, लंगरी डंडा भी कहते हैं, हामंदस्ता लोहे का है, जो भी है, कूट के इसको कपड़ छान करते जाए, इसमें से आटा निकलता है पीले रंग का हल्का सा, इसको कहते हैं मुलट्ठी का आटा। तो वो मुलट्ठी का आटा आपने डबल मिकदार में ले लेना है, यानी 100 ग्राम, मैं तो मिकदार ज्यादा बता रहा हूं, 100 ग्राम आप मुलट्ठी का आटा ले लें, यानी 100 ग्राम आपने इसका आटा निकाल लिया मुलट्ठी का, 50 ग्राम गूंद कीकर, 50 ग्राम गूंद कतीरा और 100 ग्राम मिश्री या चीनी, जो भी आपके पास है, इसको बारीक कर लें। ये आपकी दवाई तैयार होगी। अब इसको उसी अंदाज से, जिस तरह मैंने कहा, आधा माशा से 1 माशा तक आप दिन में कई बार इसको 4, 5, 6 बार भी चूस सकते। बच्चों को थोड़ी मिकदार में दें। अगर ऐसे नहीं चूस सकते तो इसको गर्म पानी में हल करके आप चाय के तौर पे पिए। इससे आपके हलक की सोजिश, आपकी आवाज का बैठ जाना, आपके सांस की नाली की सोजिश, आपके फेफड़ों की सोजिश और जो खांसी नहीं रुकती, अल्लाह की रहमत से इससे रुक जाती है। ये बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए, खवातीन, सब के लिए इंतहा दर्जे का मुफीद है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, अल्लाह के फजलो करम से। ठीक है, तो ये एक मौसम के लिहाज से एक खास नुस्खा था जो आपकी नजर करना था। उम्मीद है इंशाअल्लाह आप हम अपनी दुआ में याद रखेंगे और हमारे साथ साथ भी रहेंगे। जज़ाकल्लाहु खैरन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।